राधे राधे सभी को। आज हम कुछ ब्रीदिंग एक्सरसाइज करेंगे। प्राणायाम जो होता है हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी एक्सरसाइज होती है। ब्रीदिंग एक्सरसाइज ऐसी चीज़ है जिसे करने से हमें अपने सांस पे कंट्रोल करने की कला आ जाती है। इसकी वजह से हमें आजकल जो प्रदूषण हो रहा है, वायु प्रदूषण और ब्रीदिंग की जो प्रॉब्लम होती है उनमें आराम मिलता है। और कंटिन्यू रखें तो ब्रीदिंग की प्रॉब्लम रहेगी ही नहीं, वो जड़ से ख़त्म हो जाएगी। तो शुरू करते हैं कुछ ऐसे प्राणायाम जो अस्थमा में भी बहुत कारगर है। सबसे पहले कपालभाति। कपालभाति के लिए हमें अपनी कंफर्टेबल पोस्चर में बैठ जाना है। चाहे आप बेड पे बैठो, सोफे पे बैठो, कहीं पे भी जहाँ आप कंफर्टेबल हो, बिल्कुल रिलैक्स होकर बैठना है। आंखों को बंद कर लें, गहरी लंबी सांस लें, छोड़ें। कपालभाति में सिर्फ हमें एक्सहेलेशन करना है। गहरी लंबी सांस लेके सिर्फ सांस को छोड़ना है। हमारा सिर्फ पेट हिलेगा, बाकी हमारा बॉडी का कोई पार्ट नहीं हिलना है। इसीलिए ब्रीद इन, स्टार्ट। रिलैक्स। एक बार में कम से कम 90 बार हमें एक्सहेलेशन करना है। इनहेलेशन अपने आप हो जाएगा। ये 10 से 15 राउंड हमें करने चाहिए पूरे दिन में। 5-5 करके भी 5-5 का सेट भी आप करोगे तो बहुत अच्छा है। अनुलोम विलोम, विष्णु मुद्रा, थंब के नीचे फर्स्ट 2 फिंगर प्रेस करनी है। अनुलोम विलोम के लिए एक नाक बंद करके इनहेल, फिर दूसरी नाक से एक्सहेल। इनहेल, एक्सहेल, इनहेल, एक्सहेल। ये क्रिया भी आपको 10 से 15 बार करनी है। और ये करने से हमें अपनी ये ब्रीदिंग पे फोकस करने को भी मिलता है। एक होता है सूर्य भेदी प्राणायाम। इसके लिए सिर्फ हमें एक नाक से सांस लेनी होती है और दूसरी से छोड़नी होती है। राइट साइड से हमें इनहेल करना है, लेफ्ट साइड से एक्सहेल करना है। इनहेल, एक्सहेल, इनहेल, एक्सहेल, इनहेल, एक्सहेल। इसे 5 से 7 मिनट रोजाना करें। सूर्य भेदी प्राणायाम जो है हमें सर्दियों में भी करना चाहिए। इससे हमारे बॉडी गर्म भी रहती है। अब भस्त्रिका प्राणायाम है। भस्त्रिका प्राणायाम बीपी के लिए भी बहुत अच्छा होता है, बीपी को हाई करने के लिए। इसके लिए हमें दोनों हाथ ऊपर उठा लेने हैं। ब्रीद इन, ब्रीद आउट। भस्त्रिका प्राणायाम से हमारा बीपी बूस्ट होता है। लो बीपी वालों के लिए भी भस्त्रिका प्राणायाम बहुत अच्छा होता है। इसीलिए ब्रीदिंग प्रॉब्लम होने पे आप ये सारे प्राणायाम जरूर करें। इन्हें करने से आपके अस्थमा की जो प्रॉब्लम है वो धीरे धीरे कम होएगी और कंप्लीटली ख़त्म भी हो सकती है। राधे राधे।